आलू की हार्वेस्टिंग भाई, आलू की खुदाई। ये देखिए भाई, पूरी यहाँ पर प्रधान जी आज कर रहे हैं आलू की खुदाई। और ये बैलों के द्वारा हमारे यहाँ पर आलू की खुदाई की जाती है। ये देखिए भाई, हल से पूरा जोत दिया जाता है नीचे से डोल को, और इस डोल में से निकल जाते हैं आलू जो बुआई की थी। लगभग 3 से 4 महीने के बाद ये आलू निकल गए हैं। और यहाँ पर प्रधान जी कर रहे हैं। प्रधान जी, कितने आलू हो गए इस बार? भाई 15-20 बच्चे हैं मेरे तो। अच्छा, 15 आलू चुग रहे हैं भाई। ये प्रधान जी के सारे बच्चे देखो किस तरीके से यहाँ पर पूरे गांव के बच्चे लगे हुए हैं और आलू चुग रहे हैं। तो दोस्तों, आपके यहाँ पर आलू की खुदाई किस तरीके से की जाती है कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर, पेज को फॉलो करें।